आइए आज हम देखते हैं LG स्प्लिट AC में अगर डिस्प्ले पे आपको ये घड़ी का सिंबल बनकर आ रहा है तो उस केसेस में आपके AC में कोई स्लीप टाइमर या टाइमर लगा हुआ हो सकता है। उस कंडीशन पे आपको करना क्या है, आपको रिमोट पे यहाँ पे सेट कैंसिल की बटन दी गई है, इसको कैंसिल करेंगे तो ये ऑफ हो जाएगा। इस तरीके से जो घड़ी का सिंबल बनकर आ रहा है वो बंद हो जाएगा। थैंक यू।